Sri Sri Radha Madan Mohan Temple is the latest addition to the ISKCON family. More than 200 temple spread across the world. ये ISKCON टेम्पल खारघर में है जो कि आप विजिट कर सकते हैं। काफ़ी ब्यूटीफुल है और आपको शांति मिलेगी यहाँ पर। से हरे कृष्णा a phrase so simple it holds the power of transformation to a better version. For countless devotees, ISKCON is not just a temple, it's a home for a your soul. Okay, आप विजिट करिए जो नवी मुंबई खारघर में है एंड ऑफर एन एक्सपीरियंस दैट अ डिवाइन एज इट्स पीसफुल। विजिट करिए, काफ़ी अच्छा लगेगा, शांति मिलेगी आपको एंड बहुत प्यारी बहुत खूबसूरत मंदिर है यार। थैंक यू, हैव अ गुड डे।